बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आज का सेशन का आगाज़ करते हैं। ये जो एक मैनेजमेंट हाउस और सीईओ क्लब का एक मेन प्रोग्राम होता है, इन कन्वर्सेशन विद सीईओ या कॉफ़ी विद सीईओ, क्योंकि रमज़ान के एहतराम में हमने इसका नाम इन कन्वर्सेशन विद सीईओ रखा है। और हम एक मेहमान शख्सियत को यूजली बुलाते हैं, और जो कि जिनकी सक्सेस स्टोरी है, एक पूरा एक लाइफ का एक लगेज है उनका, वो हम उनसे शेयर करते हैं। और इसका बुनियादी मकसद इंस्पायरिंग द यंग पीपल है, नौजवानों को इंस्पायर करना है कि पाकिस्तान जैसे डिफ़िकल्ट सिचुएशन में भी लोग कामयाब हो सकते हैं। तो आज की जो हमारी मेहमान शख्सियत हैं वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, वन एंड ओनली मिस ज़ीशान। वेलकम जी टू मैनेजमेंट हाउस। मिस ज़ीशान, हमें ये बताइए कि आपने एक बहुत, यू आर एन एजुकेशनल एंटरप्रेन्योर, बेसिकली मैं आपको ऐसे परसीव करता हूँ, और आपने एक बहुत हम्बल स्टार्ट लिया लाइफ का और इतनी बड़ी कामयाबी हासिल की। अपने बारे में बताइए, ये सफ़र कैसे शुरू हुआ, कब शुरू हुआ, इन अ नट शेल, और यू लैंडेड एज अ माशाल्लाह मोर देन 50 ब्रांचेज ऑफ अ बिग अमेरिकन लाइस्टफ, एक पूरा एक एम्पायर आपने खड़ी की। तो हाउ द जर्नी स्टार्टेड एंड एंडेड इन टू दिस सिचुएशन? थैंक यू वेरी मच इजाज़, लाइक यू सेड, अ वेरी हम्बल बिगिनिंग। Yes, I started with my journey by taking a platform of Lahore Lyceum. It was another school where I worked in the capacity of a teacher, and where I got the inspiration that yes, this is what I love doing, and this is where I said ki nahi, this is it, and this is usko maine aage lekar chalna hi samjha uske liye yahan se. And then gradually got the promotion from teaching to section headship and then coordination and then going into expansion. So I stuck up with only one organization, and I give a lot of credit to this platform that I enjoyed, because the owner gave me a lot of freedom to be what I am now. Again, credit giving to him. Okay, jab ek hi organization ke lihaz se I spent a lot of time, so I knew what was the expectation of the organization from the team member, and then what is the requirement of the team member as well. So when I finished with my different positions in the same organization, and then ultimately I wanted to do something of my own, and I said now I'm ready to go in the market and challenge my own potential. I requested the owner to give me a franchisee, and that of is what Lahore I'm talking or Lahore Lyceum, yes, and that is I'm talking about in 1998-99. I started with my own branches, and I did a small research in which area I should start it. So I went to Samnabad. My first branch I started with a very humble beginning in a humble place, and that was Samnabad. Reason being that I felt that the estate agent who guided me where the positioning of the branch should be, he guided that people are have got the paying capacity, and their children are moving from this place to defense and to Gulberg and to Johor town area, where there's a dearth of good education institute. So that hit me again, and I said fine, and we started with our first branch in Samnabad Punch Road, and it was a humble beginning. My first initial was only 35 students, and it was March 1999, and once it was initiated. And after the summer vacation, the same branch had 200 to 300 students. Yes, I had a good punch of a brand name with me, which was Lahore Lyceum, and I learned a lot from the system, because individually, a person who wants to do or wants to have a dream and wants to do a big thing, that person cannot do anything unless and until that support is there. So I did enjoy the brand support and the policies and the system coming along with it. And but again, my combination with the brand was to enhance new technology strategies, and I introduced how we can go into our own publication, how we can introduce our own books, how we made changes in the curriculum to make it more feasible and easy to be managed by the students coming from that specific area. Jab humne branches apni shuru kar di, and then we needed a networking, क्योंकि जिस ज़माने में मैंने शुरू किया था, इट वाज़ अ बिट डिफ़िकल्ट फॉर एनीबॉडी कि ये छोटा सा स्कूल है, उसने कैसे लेकर चलना है। एंड देन जैसे पाकिस्तान में हमारी फ्रेंचाइजी लॉज बहुत वीक हैं, तो आई हैड द सेम इंसिडेंट विद मी एज़ वेल, एंड द फ्रेंचाइजर एंड फ्रेंचाइजी रिलेशनशिप में हमारे प्रॉब्लम्स हुए, एंड देन आई स्टार्टेड विद माई ओन
brand by the name of American Lycetuff. And in which year? It was in 2001. 2001? Yes. This is where I started. The first branch was established. The first branch was established. And where it was established? It was in Gulshan Ravi. Gulshan Ravi. Gulshan Ravi, Tawhid Park. I still remember, still I've got. Zeeshan, just would you like to enlighten us challenges you faced? Ye jo aapni journey kiya 8 saal, 10 saal, 98, 99 se onward. Uske baad kya challenges aaye? Financial challenges especially? Human resource challenges? Aur phir jo government ke related jo departments hote hain, sarkar ke apni masle masail, wo challenges? वो कैसे ओवरकम कैसे किए? इस तरह के मेरा स्टार्ट बड़ा, जैसे मैंने कहा, छोटा सा किया था, लेकिन हमारा जो बिज़नेस प्लान था वो ये था कि हमने रेंटेड जगह ली जिसमें हमने अपना छोटी सी एक सेटअप को स्टार्ट किया, और जो ही वो इनकम के लिहाज से हमने उसको फिजिबिलिटी हमने ब्रेक इवन किया, और उसके बाद जब प्रॉफिट मार्जिन आने शुरू हुआ तो उसी के प्रॉफिट से हमने सेकेंड ब्रांच एंड देन द थर्ड ब्रांच. दिस इज़ हाउ वी डेवलप द नेटवर्क. और इस तरह हमने फाइनेंस को भी हमने इनिशियली क्योंकि हमें कोई बैंक दे ही नहीं रहा था, बिकॉज वी वर नॉट दैट बिग कोलेटरल, वी डिडंट हैड एनी कोलेटरल. सो ये अपने 3-4 साल के बाद जाके हमने बैंक को सबसे पहले अपना पार्टनर बनाया था. वी डिडंट वांटेड टू गो इनटू एनी पार्टनरशिप, वी वांटेड अ स्लीपिंग पार्टनर ताकि वो हमें कोई इरीटेट ना करे, और आपको भी पता है बिजनेस में यू जस्ट नीड पीस ऑफ माइंड. सो वी हैड आवर फर्स्ट लोन एंड फ्रॉम देयर वी एक्सपेंडेड फर्दर. वी इम्प्रूव्ड आवर फर्नीचर, वी इम्प्रूव्ड द क्वालिटी ऑफ टीचर दैट वी वर हायरिंग. सो दैट फाइनेंशियल सपोर्ट हेल्प्ड अस अ लॉट. अगेन आवर बिजनेस प्लान वॉज दैट वी वर टेकिंग रेंटेड बिल्डिंग्स एंड देन वी वर गोइंग ऑन फ्रॉम देयर. आफ्टर द ब्रेक इवन द प्रॉफिट मार्जिन वॉज पुट इन टू द सेकेंड बिल्डिंग एंड द थर्ड वन, एंड दिस इज हाउ वी क्रिएटेड द नेटवर्क. देन वी लर्न दैट पीपल आर मूविंग फ्रॉम समनाबाद टू अदर एरियाज ऑफ लाहौर. इन ऑर्डर टू क्रिएट दैट कन्वीनियंस फॉर द स्टूडेंट्स एंड द पेरेंट्स, we thought okay, let's move on to other areas, and we started moving from Samnabad. We went to Iqbal Town, from Iqbal Town we went to Rivaz Garden, from Garden Town Johar Town, and then we spread all over in Lahore. This is how the expansion went. Lahore se bhi aapne outreach mein bhi aap gaye kuch? Yes, that happened after 2011. In 2012 we went international. We started with our nursery plan which worked outside Pakistan. We took that plan to Oman and Oman. Then Qatar, Romania. Yes, this is where we in Doha and then Oman in Muscat, Romania, then Turkey, and then Malta was a small business. Wow. There and then UK itself. How many branches you have outside in total Pakistan? We've got outside Pakistan we've got around 30 plus. 30? Yes. Our biggest there's a franchise model you are running? No, we are owning every project. We have got very few franchise projects, but they are in Pakistan but not outside Pakistan. Wow. Outside Pakistan are all totally our own. Aur aapke establishment flagship. Aur ek women hone ke nate ek women ke apne kuch family ke challenges hote hain, aur us sare challenges ko kaise cover kam kiya? Iron lady? No, I'm not an iron lady. Again there was a big support coming from my parents' side. I am the product of my father. He trained me, he groomed me. My mother had a beautiful backing to make what I am now at the moment. Hamari army background hai, which gave me discipline in my life, in everything. That proved that with discipline in life, in any wing, you can be successful. This is what I learned from my parents. And again, whenever I say ke behind every successful man, there is a woman. But behind every successful woman, there is no man. There is no man. Reason being because whether it's a man in any capacity, they cannot stand the success of a woman, and that starts from your own house. MashaAllah. Going forward, just a big broader perspective. I'm asking this question. In Pakistan especially, education is totally commercialized, private education. And sometimes it is overly commercial. What is your take on this over commercialization? Because to some extent commercialization is necessary and good, because there is a big gap which is left by the government. Yes. Okay, government agar kaam kiya hota, sarkari school bane hote, to aaj private schoolon ki gunjayish na hoti. Aise to wo jo space create hua aur aap logo ne aankh usko fill kiya last 2 decades mein, jisme beacon house system aaya, city school system aaya, lgs aaya, kaafi bade bade chote bade brands market mein aaye. क्या ये समझते हैं कि ये तालीमी जो निज़ाम है, क्या ये जस्टिफाई कर रहे हैं तालीम के साथ? हाँ, एक पहला था कि देखिए, मैंने जैसे अब जब शुरू किया था अमेरिकन लाइफस्टाइल के लिहाज से, तो मेरे सामने जब
गवर्नमेंट के भी स्कूल्स की, और बट स्टूडेंट जब उन्होंने पर एक्सपेंस निकाला था तो उनका भी 4,500 to 5,000 चल रहा है जो अब प्रेजेंट के लिहाज से चल रहा है. तो मेरा तो बिजनेस प्लान ही वही है एंड माई टारगेट ग्रुप इज़ मैसेज विच इज़ लोअर मिडल मिडल मिडल. आई एम द ट्रू एग्जाम्पल ऑफ हाउ द गवर्नमेंट कैन इनिशिएट सच प्रोग्राम्स जिसमें हम लोअर पैकेजेस को भी रखते हुए वी कैन गिव द बेस्ट एजुकेशन वी कैन. हमारा जो डिलेमा और जहाँ मुझे प्रॉब्लम और जो चैलेंजेस आए थे दैट वाज द ह्यूमन रिसोर्स दैट वाज जो मुझे अभी भी मैं पेरेंट्स को ट्रेन कर रही होती हूँ. देयर इज़ अ विशियस साइकिल. देखिए जब हमारा फैमिली कॉन्सेप्ट चेंज हो गया फ्रॉम जॉइंट फैमिली टू न्यूक्लियस फैमिली, पेरेंटल रोल चेंज हो गए, फादर का रोल डिफरेंट हो गया, वर्किंग मदर आ जाएंगी. न्यूक्लियस फैमिली की वजह से जो ग्रैंड पेरेंट्स की प्रेजेंस थी घर में जो जॉइंट फैमिली की वजह थी वो ख़त्म होगी. द मेन ट्रेनर इन द हाउस बिकम्स द कस्टोडियन स्टाफ जो हमारे साथ कोई क्लीनर है कोई मेड है कोई इस तरह के. तो जो तरबियत का पार्ट है जिसको हम करेक्टर बिल्डिंग के लिहाज से कहते हैं वैल्यूज़ के लिहाज से करते हैं वो जो मॉरल्स हैं जो हमें एक फैमिली की तरफ से आते थे जो पेरेंट्स की तरफ से आता था नाउ इट हैज़ बिकम अ वेरी वेरी न्यू द डेलिकेसी सी बन चुकी है विच इज़ इनविजिबल नाउ. हम सारे एजुकेशन जो इंस्टीट्यूट हैं हम सारे टीच और ट्रेन के लिहाज से चल रहे हैं. हम सिर्फ उनकी इंटेलिजेंसिया को बढ़ा रहे हैं बट वी आर नॉट क्रिएटिंग ह्यूमन बींग्स वी आर नॉट क्रिएटिंग बेटर ह्यूमन बींग्स. हम स्टूडेंट्स बना रहे हैं इंटेलिजेंसिया है. आप यूनिवर्सिटी से देख लें मेरे पास सबसे पहले हम जो भी स्टूडेंट निकल रहा है उसको लेते हैं लेकिन उस स्टूडेंट में कुछ नहीं है. सो आई बुकिश नॉलेज देर इज़ नो प्रैक्टिकल नॉलेज. दे आर नॉट ट्रेन टू बी इन द मार्केट दे आर नॉट इवन ट्रेन टू बी नेक्स्ट फैमिली मेम्बर्स. डू यू अंडरस्टैंड द पेरेंट्स ने इनको जो क्रश कर दिया है सारा कुछ दैट इज़ टू बी ब्लेम टू दिस मोबाइल सिस्टम. वैन द चाइल्ड इज़ बीन गिवन मोबाइल इनिशियली वैन देर इज़ नो नीड द चाइल्ड हैज़ बिकम इनविजिबल इन देयर ओन रूम. द सोशल इन कॉन्टैक्ट द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पेरेंट्स हुम इज़ ई टॉकिंग टू हुम इज़ ई मीटिंग वेर इज़ ई गोइंग इज़ फिनिश्ड. द पेरेंट्स सुपरविजन हैज़ गॉट नो वेयर देयर. जो हमारी रिक्वायरमेंट है हम क्योंकि बहुत जूनियर लेवल पर बच्चों को लेते हैं और पेरेंट्स से इंटरेक्शन है. Parents are busy in their own world. They've got no knowledge what the child is looking forward to. They are not even giving any direction to the child. वो तो एक अलग चीज़ है लेकिन जो एक तरबियत का पार्ट था जो पेरेंट्स ने उसको सिखाना था क्या अच्छाई है क्या बुराई है जो हमारे घरों में मौलवी आके करते थे या हमारे बड़े बुजुर्गों ने आगे किया था नानियाँ दादियाँ करती थी जो हमें कहानियाँ सुनाती थी. आई थिंक दैट हैज़ वैनिश्ड टोटली. देखिए हमारे घर का जो डाइनिंग टेबल था आप देख लें आप घर में खाने में बरकत नहीं. डाइनिंग टेबल वॉज टू टेल हु इज़ हु विद इन द हाउस कॉन्सेप्ट. उसमें था ये फादर की जगह यहाँ मदर बैठती हैं ये बड़े भाई ये छोटे और इस तरह. एंड देन इन दैट कॉन्सेप्ट हमारी पूरे डे की रूटीन वॉज शेयर्ड विद ईच अदर. फादर न्यू व्हाट द चाइल्ड वॉज डूइंग वेर इज ही गोइंग मदर वॉज इन नॉलेज अबाउट व्हाट वॉज हैपनिंग इन द स्कूल. बट नाउ इट इज़ नॉट यूज्ड इट इज़ ओनली यूज्ड फॉर द बुफे and it is only for the entertainment of the guest which is very very sad. jisme hum bachchon se humne kafi cheeze khud cheen li aur jisko hum bar bar parents ko jhunjhorte hain what are you doing. dekhen jo mere parents the nahi dekhen jab mere parents the they taught us ki beta ji aapne ye khana hai ye peena hai ye pehanna hai yahan jana hai itne baje so jana hai. all right now the parents are saying beta ji what do you want to eat what do you want to wear where do you want to go. यू नो तो वो जो एक डिसीजन मेकिंग थी या मेच्योरिटी थी ऑफ डिसीजन में दैट हैज़ ट्रिकल डाउन टू अ चाइल्ड ओनली ना. तो जो हम पेरेंट्स थे हमने अपना पूरा काम बच्चे को दे दी. अब नाउ द चाइल्ड इज़ सो इंडिपेंडेंट राइट इन द बिगनिंग. वो 3 साल का बच्चा है वो इंडिपेंडेंट ही डजंट वांट एनी इंटरफेरेंस ऑफ द पेरेंट्स. सो व्हेन द सेम चाइल्ड इज़ गोइंग टू ग्रो अप डू यू थिंक दे नीड इंटरफेरेंस और दे नीड एनी सुपरविजन और दे नीड टू से एनीथिंग और आस्क एनीथिंग और इवन आंसर देम बैक. ये डिलेमा हमारे वालदैन हमारे पेरेंट्स मैं अपनी मदर्स को ये समझा रही हूँ कि यू आर द वंस हु आर रिस्पॉन्सिबल. मदर इज़ द मेन एजुकेटर ऑफ द फैमिली. शी इज़ द वन हु इज़ गोइंग टू मेक द डिफरेंस बिटवीन अ बॉय एंड अ गर्ल. शी इज़ द वन हु इज़ गोइंग टू मेक द एजुकेशन फीजिबल फॉर बोथ द लेवल्स. शी इज़ द वन हु इज़ गोइंग टू आइडेंटिफाई द पोटेंशियल एंड गिव देम द डायरेक्शन वेयर दे हैव टू गो. हम सारा वक्त पढ़ाई पर डाल देते हैं वो अनपढ़ माए. नो इट हैज़ गॉट नथिंग टू डू विद एजुकेशन. हमारी काफ़ी अनपढ़ माओं ने बहुत से हीरो बच्चे पैदा किए हैं उनको डायरेक्शन दिया उन्होंने टाट के स्कूलों में पढ़ाए. इट डजेंट मीन कि एजुकेशन हम एजुकेशन को सिर्फ बुकिश नॉलेज में ले गए.
We are not teaching a child a practical thing which he has to come and face it in the market. We are not creating those people who are ready to go in the market. Pakistan ka bhi dilemma ye hai, agar hum apne kar dein ke agar hamare paas team hi nahi hai, what are we going to deliver? In bachon ko jisne university se nikal rahe, honestly mere paas aate hai masters in English, masters in different subjects, but they cannot read, write or express themselves in the same language, which becomes a dilemma for us, ke are we worthy to make them stand in front of the child in that classroom situation? When we were teachers or our teachers were teachers, humne tarbiyat bachon ki karte the, hum book ke ilawa bahut baatein karte the. We used to tell them about how they have to behave. We used to tell them ki aaj bache ne ye test kyun nahi diya, uske mood ye kyun hua tha, uski shakal aise kyun bani, you know. We were the ones who could detect the behavioral issues in the child at that time. But now the teachers, they come, look at their watch, 35 minutes, done, that's it. Nobody is there to listen to the child. Nobody is giving them a listening ear. Who's responsible? We as parents. We are the ones. The parents are responsible and we have to take. Parenting, just like yes. Ek subject hai, Pakistan mein to maine nahi kisi university mein padhaya jata hai. बताऊँ पेरेंटिंग मैं आपको बार बार वही बता रही हूँ जो हमारा जब वो सिस्टम चेंज हो गया ना फैमिली कॉन्सेप्ट फ्रॉम अ जॉइंट फैमिली टू अ न्यूक्लियस फैमिली बट वी आर नॉट रेडी फॉर इट बट नोबडी इवन गाइडिंग हमें गाइड करने वाले कौन है माय पेरेंट्स बट वी आर नॉट लिसनिंग टू आवर पेरेंट्स बिकॉज द सेम पेरेंट्स हैव गिवन अस द इंडिपेंडेंस टू डू वॉट एवर वी वॉन्टेड टू डू दे हैव गिवन अस इंडिपेंडेंस ऑफ टेकिंग आवर ओन डिसीजंस राइट एट अ वेरी यंग एज सो वी डोंट नीड पेरेंट्स देखिए जब हमारी एब्सेंस ऑफ मेन पेरेंट्स हैं तो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स होने चाहिए थे दे आर नॉट देयर उनकी एब्सेंस में हमारे पास सर्वेंट्स हैं एंड दे डोंट हैव एनी बैकग्राउंड टू एनी थिंग नीदर वैल्यूज नीदर कल्चर नीदर करेक्टर बिल्डिंग कॉन्सेप्ट दैट वी आर लुकिंग एट सो ऑल ब्लेम गोज बैक टू द क्रेडल जब बच्चा पैदा हुआ है कि उसके इर्द गिर्द जो हमारे डिफरेंट हाथ आते हैं मुख्तलिफ स्टेजेस में सबसे पहले माँ है बाप है फिर हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं फिर हमारे ख़ानदान वाले और फिर जाके हम उस्ताद के पास लेकर आते That becomes a very later stage. तब तक child development में उसकी brain development हो चुकी होती है. Being a student of psychology, I know कि वो पहले 100 months जिसे हम 8 से 10 साल कहते हैं, वो बच्चे की 80% programming हो जाती है. ऐसे ही. उसकी personality develop हो जाती है. 10% margin होता है जो जिंदगी के तजुर्बों से बाद में सीखता है. शुरू की उसकी वो हो जाती है. मुझे एक बात बताइए. इस सारी जो आपने पिक्चर एक प्रेजेंट किया हमारे एजुकेशन सिस्टम के अंदर जो इश्यूज हैं जनरल इसके अंदर एक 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 अजीब सा तबका आ गया जो इंग्लिश मीडियम जिसका कोई ताल्लुक ही नहीं पाकिस्तानी वैल्यूज के साथ पाकिस्तानी कल्चर के साथ वो तो ऐसे लगता है कि जैसे बोलनी भी अंग्रेजी है वो पंजाबी बोलने वाले को तो कई दफा नहीं, हम तो वो इस किस्म को कैसे देखती हैं चीजों को क्या वो देखिए हमारे पाकिस्तानी बच्चों अपने कॉम्प्लेक्सेस हैं कॉम्प्लेक्सेस दीज आर ऑल कॉम्प्लेक्सेस दिस इज द जनरेशन ऑफ आवर कॉम्प्लेक्सेस और वीकनेसेस हम दूसरों को देखते हैं दिखावे करते हैं हमने बैंकों की वजह से इंस्टॉलमेंट लाइफस्टाइल्स बना लिए सब झूठ चल रहे आप देखिए रिश्तों में झूठ रिश्ते ऐसे जिसको अंकल आंटी बना लिया तो वो झूठे हैं उनका कोई रिश्ते से ताल्लुक ही नहीं उसका ना कोई नाम ही नहीं अगेन आप फैमिली मैरिज में चले जाएँ लॉट मैनी रिलेशनशिप्स हैं ही नहीं देर इज़ नो डेफिनेशन ऑफ अगेन मोबाइल द ओनली प्रॉब्लम दैट इज़ कमिंग थ्रू इज़ थ्रू अ मोबाइल अभी रिश्ते बनते नहीं हैं हम इतना एक्सपोजर दे देते हैं उस रिश्ते को कि वो इन एंड आउट जज करना शुरू कर देते हैं दे डोंट बिलीव इन लिविंग विद अ पर्सन फॉर अ लॉन्गर टाइम एंड देन टेकिंग चैलेंजेस एज यू गो एंड देन लर्निंग थ्रू इट अमेरिकन लाइस्टफ यू आर माशाल्लाह स्टीयरिंग द बिग एम्पायर ऑफ द क्या कहते हैं कि नंबर ऑफ स्कूल्स आपका जो स्कूल है आपका जो स्कूल सिस्टम है ये दूसरे स्कूल सिस्टम से कैसे डिफरेंशिएट करता है और कौन सी वो कोर वैल्यूज़ हैं जो ये जो चैलेंजेस आपने शेयर किया वो उनके अंदर इनकलकेट करता है कि वो एक रियल बेटर और स्मार्टर और इंटेलिजेंट ह्यूमन बीइंग बने देखिए मेरे साथ जब ये चैलेंज आया मैंने देखा है एक तो मुझे टीचर्स नहीं मिल रहे टीचर जो क्वालिटी है वो बिखरी हुई है उनको कोई नॉलेज नहीं है उनकी कोई डायरेक्शन नहीं है And again, my working is with female teachers. So मैंने सबसे पहले जिसने मेरे बच्चों को educate करना है मुझे उसको ठीक करना है ठीक है जी क्योंकि उसकी background में कुछ भी नहीं है So I, being a responsible educationist, I took that task to train them teacher development. ठीक हो गया Then again, along with the same, we are trying to teach our new mothers as well. क्योंकि जो बच्चा हमारे पास आता है we try to give them orientation. The moment they, you know,
start sending their child to us, हमारा उनसे relationship एक बनना शुरू हो जाता है. So हमारा है कि मैंने जो अपनी generation change करनी है, that is through a mother, in any way possible, whether she is a mother, she is a teacher, she is a professional, whatever. क्योंकि if you teach a mother, if you train a mother, if you guide a mother, उसकी आप counseling और उसकी guidance अच्छी कर देंगी, then she is taking care of the whole family and then she will definitely change the next generations as well. So ये challenges भी बहुत आए, क्योंकि जितना female teaching में turnover है, मेरे ख्याल में इतना male teaching turnover नहीं है, क्योंकि my female is not independent in taking a decision. A female in every capacity, whether she is a sister, daughter, wife, mother, she is all linked and she has got all the, you know, strings attached to other members and they are pulling and pushing all the time. Hamara hai ki hamare liye dilemma ho jata tha to turn over. Abhi shaadi achanak ho jana, husband bimar hai to unke liye ghar baith jana, you know, so we have to give them that space ki yes, we are still there, we want you to continue with your job, because she herself wants to continue the job. That is the only freedom she gets out of that house situation in which she needs to, you know, जिसके लिए वो qualify हुई थी, उसने अपने भी जैसे self satisfaction है, उसके लिए वो बाहर आई. At times ये नहीं है कि उसने पैसे के लिए बाहर आई, उसकी अपनी भी एक है कि जी मैंने इतना पढ़ा, इतना मैंने invest किया, इतना मैंने कुछ किया. जब मेरे पास bankers mother आती हैं, मुझे बड़ी तकलीफ होती है कि you done finance में ये कर लिया, MBA कर लिया, सारा कुछ कर लिया, why school है? तो अगेन वही in-laws नहीं, husband नहीं, father नहीं, तो that is the safest area. Then I keep thinking कि father ने वो क्या direction दी कि the child has been, the daughter has been studying for 4 years in a place or in a subject or in a direction where she was not going to fit in. So those 4 years was just time pass. So हमारी unfortunate जो female population की direction है, that is limited to to people who are going to give it a direction. She is not independent to take a decision for her. कल की एक research आई है कि पाकिस्तान जो female doctors हैं, वो कुछ 70% doctors अपना profession बाद में continue नहीं करती. नहीं, वो इसलिए नहीं करती. It happened to my family member as well. Reason being के जो medicine है, it keeps on changing very fast. नई चीज़ें आ रही हैं, नई इन्वेंशन आ रही हैं, नए टेक्निक्स आ रही हैं, और आप अगर एक बच्चे के साल की भी ब्रेक ले लेते हैं, देन यू आर ऑब्सोलीट एंड देन नोबडी टेक्स यू इन अगेन. फीमेल डॉक्टर हमारी बहुत ज़रूरत है और मार्केट में उन्होंने 5-5 साल लगाए हैं. वो ब्रेक आती है तो वो भी आउट हो जाती है. अगेन ये डिलेमा पाकिस्तान का है. इवन यू बिकम प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान, स्टिल यू हैव टू टेक केयर ऑफ द हाउस. अगेन इट इज़ डिपेंडेंट वेदर योर हस्बैंड इज़ और नॉट, whether the husband is going to share the responsibilities or not, and again whether is he going to take your success and bear it as well. Zeeshan, mujhe bataiye ki abhi aapne ek bada rightly point kiya, serious issue wo tha, mothers ki baat ho gayi, ab teachers ki baat karte hain. Aapke school system mein teachers training program structure programs ki kya hai aur kaun si competencies of a teacher you focus on? देखिए, सबसे पहले टीचर को ख़ुद नहीं पता कि वो क्या कर सकती है. दे ऑल थिंक द बैचलर्स, वी हैव डन बैचलर्स एंड वी कैन डू एनीथिंग. सो इन ऑर्डर टू आइडेंटिफाई व्हाट दे आर गुड एट, टीचिंग क्वालिटीज़ तो पहले खुद पहले आइडेंटिफाई करें, विच इज़ योर बेस्ट सब्जेक्ट एंड द वर्स्ट वन, वेदर यू आर केपेबल इनफ टू इवन डिलीवर और नॉट. हमारी तो वी स्टार्ट फ्रॉम इवन स्टार्टिंग फ्रॉम देयर हैंड राइटिंग, बिकॉज इफ द टीचर इज़ नॉट हैविंग अ लेजिबल हैंड राइटिंग, she is not able to write any comment or anything to the child as well. Again, unki apni English language ke lihaz se, subject language ke lihaz se. What we basically do in training is, we've got a common training in which we tell them right from the basic, the core, what is a teacher, what are the main responsibilities of the teacher, how the limbs of the teachers are different from a common girl. This is what we have, because the eyes of a teacher will be totally different and used in a different way. The hands will be used in a different way. The expression on the faces, the body language is totally different. So that is a totally different scenario. Even the hygiene part is of the teacher is totally different as compared to a common girl. And then we start from the specialized training. Specialized training is for the preschoolers as well. For the preschooler, we start with the handwriting exercises and all that, because we've got a very specialized handwriting for American Lycetuff, which other schools are not following. But for me, it's a cursive handwriting, which I identified after a research of why is it important. Because if the child has to appear for a 3-hour paper, the child has to have a wrist which can rest on a table or a chair, and by, you know, print mein he has to pick it up and put it back, so usme bahut uska time waste hota. So that was designed. So the writing of the teacher specifically,
and then the phonics, phonology, pura jo uska chapter hai complete karke taaki the word building can happen. My playgroup curriculum syllabus is very, very strong. Means I teach a lot of things and the parents are very finicky and they say, oh, too much, we cannot bear it. Kyunki humne sirf letters nahi kara rahe hote. We start with two letter words and three letter words as well. Jo ke aksar play group mein wo kehte hain ki bahut zyada hai. Unko maine unko bataya ki intelligentsia. Dekhiye jab hum bache the to there wasn't any newborn ka body head coordination nahi tha. Lekin aajkal ke bache ka intelligentsia, uski body, uski strength, uski energy is way beyond what we were. And we have to be, you know, sharing their energies and making certain changes in our curriculum as well. आजकल के बच्चे को बहुत सी इंटेलिजेंट टीचर्स चाहिए जो कि परफेक्ट हो इन एवरी सब्जेक्ट इन एवरी कैपेसिटी. अगर हम वो बच्चे की जो भूख है ऑफ नॉलेज एक एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग के साथ नहीं दे सकेंगे वी आर फेलियर देन. बिकॉज सारा डे ड्रीमिंग में ओपनिंग योर आईज एंड जस्ट रीडिंग एंड लिसनिंग इज़ नॉट गोइंग टू हैपन. इट इज़ वन साइडेड. बच्चे में इतना वो इंक्विजिटिव है बच्चा आजकल, उसके इतने सवाल आते हैं और टीचर्स उसी को चुप करा देते हैं. जबकि हम कहते हैं जो सवाल कर रहा है वही जीनियस है, उसी ने पाकिस्तान को आगे बहुत कुछ लेकर जाना है. गिव हिम स्पेशल अटेंशन. हमने वो पैटर्न ही चेंज कर दिया. वैन वी टेक अप अ क्लास ऑफ 20 स्टूडेंट्स मे बी 2 or 3 आर पोजिशन होल्डर्स. And then again, 2 or 3 are the weaker students or below average. The major cycle is of the average students. We have to work for the average students. Zeeshan, aap jab apna curriculum, no, my third question is the curriculum. Ek to gaya mothers, teachers, school ka ek pura structure system. Now coming to the curriculum, aap apni curriculum mein insaan banane ki jo कहते हैं कि हमने ज़रूरत की तालीम हासिल कर रहे हैं, हम तालीम की ज़रूरत हासिल नहीं कर रहे हैं. तो आपका वो जो फोकस है वो वैल्यूज़ बेस्ड एजुकेशन, जिसको आज का रिस्पॉन्सिबल एजुकेशन बोलते हैं, तो कौन सी कोर वैल्यूज़ हैं आप अपने करिकुलम के थ्रू, अपने टीचर्स के थ्रू, अपने सिस्टम के थ्रू नई जनरेशन में इंस्टॉल करते हैं? हमने राइट फ्रॉम द बिगिनिंग फ्रॉम द प्ले ग्रुप देयर इज़ एन इंडक्शन ऑफ सेल्फ मोटिवेटेड स्टोरीज हैं और कहानियों में ही हमने कौन सी वैल्यूज़ हैं जस्ट बताओ. सबसे पहले है रिस्पेक्ट. ठीक है, सच्चाई, केयरिंग फॉर अदर्स जो हुकूक-ए-लबाद के लिहाज से भी होता है. अगर हम ऑनेस्टी, रिस्पेक्ट और लव एंड अफेक्शन फॉर द अदर पर्सन इनकल्केट कर दें एक बंदे के अंदर, एक बच्चे के अंदर, डेफिनेटली वो इज़ ऑलरेडी सक्सेसफुल. बट अगेन यही चीज़ें रह जाती हैं जो एंड में हमें बहुत सी चीज़ों को फॉलोअप में देखना पड़ता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं. क्योंकि झूठ बहुत हो चुका हुआ है एंड अगेन बच्चों को वो घर में भी वही देख रहे हैं, स्कूल में भी आके वही चीज़ें देख रहे हैं और बोलते हुए भी उनको वो कोई शर्म नहीं आ रही होती. लेकिन हमने वही चीज़ों को जब झूठ और सच की चीज़ों में लेकर चलते हैं, सही और गलत की चीज़ों में लेकर चलते हैं, तो डेफिनेटली इट इज़ प्लेइंग अ वाइटल रोल. अगेन जब हम रिस्पेक्ट के लिहाज से चल रहे हैं तो सबसे पहले बुज़ुर्गों के लिहाज से. अब जैसे जब मैं भी अगर घर जाती हूँ तो मेरे बच्चे मेरे लिए नहीं उठते, लेकिन हम तालीम यही दे रहे होते हैं कि बुज़ुर्ग आते हैं तो आपको खड़े होना चाहिए. सो ये बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें जो हमने अपने बुज़ुर्गों से की. अगेन हमारी इस्लामिक स्टडीज़ की जो हमारे किस्से कहानी है, दे आर द बेस्ट स्टोरीज़ टू इनकलकेट ऑल दीज करेक्टर बिल्डिंग यू नो नोशंस अमंग द चिल्ड्रन. और ये हमने बहुत मज़े की चीज़ें डाली हुई हैं अपने करिकुलम में भी, जिसकी वजह से हम इसको बड़ा प्राउड भी फील करते हैं और बच्चा उससे सीख भी बहुत रहा होता है. Zeeshan, now coming to the second part of my questions, there is your personal leadership. एक अच्छा लीडर, एक अच्छा CEO, what are the core competencies या उसके अंदर क्या characteristics होती हैं एक अच्छे लीडर, एक अच्छे CEO में? हाँ, ये हमेशा मैंने देखा, मैं हमेशा वो कह रही होती हूँ कि आपका विजन एक बहुत ही आगे का होता है, वेरी वेरी लॉन्ग टर्म भी होता है और एक ऐसा होता है जो कि अभी वो इम्प्लीमेंट हुआ नहीं है. इट्स सॉर्ट ऑफ अ ड्रीम, एक पिक्चर है जो कि लोगों को भी बताना पड़ता है कि बेटा जी दिस इज़ माय विजन एंड पीपल जस्ट थिंक जी ये होगा नहीं होगा. लेकिन द लीडर हैज़ ऑलवेज विजुलाइज दैट विजन, नॉट ओनली जस्ट द ड्रीम, उसके सामने पूरी प्रैक्टिकलिटी में आ जाता है. जैसे अभी एक बच्ची जो नीचे इंटीरियर डिज़ाइनर है वो विजुलाइज़ कर रही है, शी इज़ नॉट ओनली विजुलाइजिंग, शी इज़ प्रैक्टिकली लुकिंग एट हाउ इट्स गोइंग टू बी इम्प्लीमेंटेड है. वो लोगों को भी देख रही होगी कि कैसे स्टॉल में आ रहे हैं, स्टॉल बनाया कैसे, वो सब कुछ उसकी लेआउट और प्लेसमेंट देख रही होगी. दिस इज़ व्हाट द लीडर्स दे डू. उनका विजन इज़ वेरी वेरी ब्रॉड एंड इट्स अ वेरी लॉन्ग टर्म विजन. और सेकंड करैक्टरिस्टिक्स, करैक्टरिस्टिक्स के लिहाज से है कि दे लव टेकिंग रिस्क. ओके, ठीक है. अगेन
रिस्क के लिहाज से नॉट एवरीबडी इज रेडी टू टेक द चैलेंजेस. वो सारे कैलकुलेटेड रिस्क में लेकर मेरा है कि रिस्क इज द चैलेंज. यू विन और यू लूज बट यू हैव टू टेक अ रिस्क. दिस इज हाउ यू टेक योर प्लंजेस. अदरवाइज तो आपने वो लाइन ड्रॉ करके खड़ ली और आपने कहा कि वी हैव टू प्ले सेफ. इन बिजनेस यू नेवर प्ले सेफ. यू हैव टू टेक ऑल द चाइनीज कहते हैं कि इफ यू डू नॉट टेक रिस्क इट इज ग्रेटर रिस्क. इट इज ग्रेटर रिस्क क्योंकि आप रिस्क लेंगे तो आपका कंफर्ट जोन आपको खत्म कर देगा. कंफर्ट जोन लाइफ बिगन्स एट द एंड ऑफ योर कंफर्ट जोन. बिल्कुल ऐसा. अच्छा मुझे ये एंड अगेन योर स्टेइंग हंबल विद एवरीबॉडी इज सो योर पॉइंट इज टेकन. जिंदगी में एक एंटरप्रेन्योर एक सीईओ एक बिजनेस लीडर एक लीडर उसकी जिंदगी इज आउटकम ऑफ हिज डिसीजंस और हर डिसीजंस. जिंदगी असल में डिसीजंस का नाम है फैसलों का नाम है. ज़ीशान ने कौन कौन से पॉइंट पे 2-3-4 डिसीजंस लिए शादी के अलावा क्योंकि जिंदगी में चर्चिल जब से ये सवाल पूछा गया तो सर आपने कौन सा डिफ़िकल्ट डिसीजन लिया तो चर्चिल ने कहा कहते जी कि माई डिफ़िकल्ट डिसीजन टू कन्विंस माई वाइफ टू मैरी विद मी. तो आपके ज़िंदगी में कोई बिजनेस में प्रोफेशनल जर्नी में 2-3 मकाम पे जो फैसले मुश्किल किए ज़ीशान ने. ज़ीशान ने बहुत ज़्यादा फैसले मुश्किल किए थे और हर फैसला बहुत मुश्किल था. आई हैड टू सेक्रीफाइस अ लॉट टेकिंग दोज डिसीजंस और उसके लिहाज से इट वॉज नॉट ईजी. द होल फैमिली टर्न्ड अगेंस्ट. मतलब कि खातून का तो एक शादी कर ली. हाँ मोहब्बत की शादी की थी, थी। और फिर मैंने खुला भी ली. आई डिवोर्स्ड एज वेल आफ्टर 18 इयर्स ऑफ मैरिज जस्ट बिकॉज स्टैंडिंग ऑन प्रिंसिपल्स के झूठ नहीं चलेगा. रिलेशनशिप में यू हैव टू बी रियली वेरी ऑनेस्ट. इफ इन दिस रिलेशनशिप यू आर नॉट ऑनेस्ट देन देयर इज नो पॉइंट ऑफ हैविंग अ रिलेशनशिप. ये आपकी सच्चाई भी वैल्यूज है. यस and again saying no to a lot many things was my main decision and standing strong for those things. I've regret to nahi hua kabhi kisi faisle never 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 pachtaya to nahi in my every decision my father had been a very strong support for me and I think aapne kaha ki main jo main ke bagair development pe believe karti hu aur bar bar aap nahi nahi main keh rahi hu successful nahi nahi dekhen बाप से बाप मेरे लिए इंस्पिरेशन था. व्हेन ही डू ही इज अ मैन. आई नो बट आई डोंट नो व्हाई आई समहाउ आई डोंट टेक माय फादर एज दोज मेन. आई डोंट नो फॉर अ फीमेल और अ वुमन द फादर इज इन अ डिफरेंट जेंडर. आई थिंक ऑनेस्टली इट शुड नॉट बी मिक्स्ड अप विद पीपल हु मिसट्रस्ट हु यू नो हु किल्स द इमोशन व्हिच इज ही मेंट फॉर. मुझे बताइए कि सीईओ के लिए इमोशनल इंटेलिजेंट होना कितना ज़रूरी है. बहुत ज़रूरी है सी और हमारे सिलसिले में तो और ज़्यादा है क्योंकि देखें आप यू हैव टू वर्क विद योर टीम. यू हैव टू मेक श्योर द एनवायरनमेंट इज़ परफेक्ट फॉर देम बट अगेन यू हैव टू अंडरस्टैंड देयर एम्पथाइज देम एज वेल टू गिव देम द बेस्ट सो दैट दे कैन स्टे एंड ओन दिस ऑर्गेनाइजेशन दैट दे आर वर्किंग. क्योंकि देखें एक ऑर्गेनाइजेशन में जितने आपके सीनियर टीम मेम्बर्स रहते हैं दे आर योर एसेट. And I believe in people because they are your asset at the end of the day. Team mein kaam karte hain jab Zeeshan aapne itna expand kar liya 30 branches outside country ko dozens of countries mein aap operate. That is why I believe in people. That's why. Aur aap mujhe ye bataiye ki itni cheeze jab milke ek aapko ek demands create karti hain aur demands hoti basically stress mein aa jati hain to stress ko coping strategies of Zeeshan kya hain stress management. Stress ke lihaz se again Allah ka bahut shukr hai कि एक तो डेडिकेटेड टीम है जिसके लिहाज से वेन एवर देर इज़ अ पॉइंट यू जस्ट पुट दैट पॉइंट इन फ्रंट ऑफ अ टीम एंड देन द आंसर्स आर कमिंग इन डिफरेंट डायरेक्शन. यस कि वो सिस्टम पे चल रहे हैं. इट इज़ अ सिस्टम माशाल्लाह एंड ऑल द हैज द टीम मेंबर्स आर ओनिंग द सिस्टम इन सच अ मैनर. स्ट्रेस मुझे मेरे ख्याल में मुझे डोमेस्टिक लाइफ में ज़्यादा हुआ एज कम्पेयर टू माई प्रोफेशनल लाइफ. अच्छा professionally my team has been very supportive. banayi hai kuch gym chali gayi workout kiya koi apna sandbag banaya hua hai sara gussa us pe nikal diya ya kisi koi apne daftar mein koi aise do teen bande rakhe hain jin pe sara nahi. I think my office is from 9 to 9 pm aur main I think I take pride de ki mujhe I'm a workaholic so agar gussa bhi chadhta hai na to aap kaam mein aur jud jate ho and you keep yourself busy and put the energy positively. gussa kabu kaise karte hain क्योंकि मुझे लग रहा है कि यू आर खामोश हो जाते एंग्री पर्सनालिटी है. तो नहीं मेरा है कि मैंने दिल में कुछ रखना नहीं.
if there's something wrong, it has to let out, you know. It is better to listen to me, let it out. Explode कर देती हैं अपना सारा anger. नहीं, explode in a very sober way. लेकिन बता देना ज़रूरी है. मतलब आप catharsis कर देती हैं. Catharsis करना ज़रूरी होता है if it is for the organization. ठीक है. लेकिन again, my kids are around me, so they are the best thing. को होता ना बंदे बहुत ज़्यादा नमाज़ पढ़ते हैं, कुछ ज़्यादा कोई शूटिंग करते हैं, कोई ऐसा कोई activity करते हैं, कोई physical activity है, क्योंकि walk कई लोग बहुत करते हैं. नहीं, मैं walk, I'm a regular walker. मैं मॉल टाउन में हूँ तो बेस्ट पार्क सा दे. सो वो तो वैसे ही इंस्पिरेशनल है. ग्रीन गार्डन नजर आ जाए तो आप बाहर निकल जाते हैं. वो अनवाइंड कर लेते हैं आप. अनवाइंड एंड देन आई एम अ म्यूजिक लवर. आई लव लिसनिंग टू डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ म्यूजिक सॉन्ग्स. नो नो नो, वेरी एनर्जाइज्ड गाने. एनर्जाइज्ड मोहब्बत वाले गाने. नहीं मोहब्बत, आई डोंट नो, आई एम अ वेरी लविंग पर्सन. बताओ, वेरी वेरी सैड टू से दैट. यस, वेरी अनफॉर्चुनेट. हम लोग पपेट्स बन चुके हैं, हम लोग रोबोट्स बन चुके हैं. हमारे अंदर एहसास ख़त्म हो चुका है, उसको दफना दिया हमने. लेकिन हम ये छोटी छोटी चीज़ें करना शुरू कर दी हैं. मैं आई स्टिल गो बैक टू माई टीम मेम्बर्स एंड आई एम्पैथाइज विद देम. आई एंजॉय वर्किंग विद देम. आई थिंक माई मेन सोशल लाइफ इज़ विद माई टीम. माई मेन कैथारसिस भी इज़ विद माई टीम. माई मेन गुस्सा जो भी है is with the team. So my team is more like my family. Or Zeeshan is a symbol of a successful woman, successful entrepreneur. Success, Zeeshan ki nazdeek kya definition, recipe of success? It was strange, Ajaz. Like success mein ye kahungi ke, like I said, I am not a social person. Main aap hi ki iftari mein wahan jab aayi to mujhe laga ki mujhe sare jante the. So I'll say that was success. Because I had no friend. Yeah, I had no idea. I'm honestly, मैं यही कहूँगी कि मेरी इतनी social नहीं है life. I don't know. कहते success क्या है? Let your work to speak louder than you. And can you imagine वहाँ मेरे ही students आए हुए थे? It was a lovely feeling when my own students were CEO of big companies. MashaAllah. That was so self satisfying. There's a great fulfillment. Or that pushed me कि नहीं, my bacha can do anything. Wow. And honestly, I did that and I loved it. Or this is उस दिन that was success. और जब वो बच्चे भी कह रहे थे कि आपको प्रॉब्लम तो नहीं होता, हम बड़े, मैंने कहा था हमें तो खुशी होती है. आप देखिए उस्ताद को क्यों नहीं खुशी होगी कि वो बच्चे कहाँ वेब चले, ग्रो करके कहाँ चले. दिल बाग बाग था. हैप्पीनेस को कैसे डिफाइन करते हैं? हैप्पीनेस को कैसे डिफाइन? हैप्पीनेस फॉर मी, हैप्पीनेस इज हैविंग अ लवली मील विद माय सन्स. And with my family, my parents are with me, so मैं एक जब आप घर आके, जब घर आती हूँ तो बहुत सुकून है. घर में, you know, in your pajamas, in your slippers, and daddy अम्मी के साथ गपशप लग रही है. सारे दिन का पूरा जो कैथारसिस है सब निकल गया. यहाँ बच्चा है, उसने कडल किया हुआ है, एक मामा मामा लगे हैं. तो आई थिंक आई हैव अचीव्ड एवरीथिंग एंड दिस इज वॉट हैप्पीनेस इज. And now because I have put my both the kids in the system, और जब वो impress कर रहे होते हैं, honestly, मैं नहीं कह रही थी कि कोई लोग drama करें और मेरे सामने उनकी तारीफ करें, नहीं, ऐसी बात नहीं. वो अपने merit के ऊपर जा रहे हैं. और वो आपको भी पता है motivational speaker या professional speaker में बहुत फ़र्क है. वो अपनी strategies लेकर आ रहे हैं, वो अपने ideas लेकर आ रहे हैं. तो वो मुझे अच्छा लगता है कि पेरेंटिंग से ये फ़ायदा हो गया कि आई पुट्स अ सीड देयर एंड आई कैन सी इट ग्रोइंग इनटू अ वेरी वेरी फ्रूटफुल. का इंस्पिरेशन कौन है? हु इज द रोल मॉडल? मैं फादर को लेकर आती हूँ बार बार. आपको इरिटेट करते हैं वो, तो उस जेंडर पे ले जाते हो आप. लेकिन माय फादर, आई थिंक फॉर एवरी डॉटर, फादर इज द ओनली इंस्पिरेशनल पर्सन इन देयर लाइफ. वेरी वेरी ट्रू. क्योंकि आई यूज टू टेक, यू नो, जब सारे सो जाते थे बहन भाई, I used to wake up 12 baje ke baad to have a special time with my father. Kyunki father ne jab maine bachelor's kar liya, we used to, you know, apply everywhere. Akhbar nikai daddy kehte the, circle kar liye, you are going to put your CVs there and go and give interviews. He did, this is how he groomed me in giving me different platform, exposing me to different people and letting people take my interview. Aur aapko bhi pata hai, bachelor's ke baad to kuch bhi nahi pata hota aapko, pata nahi hai na. Zeeshan, leaders are readers basically. Oh, yes. जो research कहती है जो global CEOs होते हैं वो 50-60 books in a year पढ़ते हैं. आप भी माशाल्लाह तलीम से वाबस्ता हैं, शोबे से,
आप अपनी अपना अपने दो तीन किताबें रिकमेंड करें हमें सुनने वाले देखने वालों को जो कि सीईओ लेवल के लोग पढ़ते हैं, इसमें लाइफ ट्रांसफॉर्म हुई, चेंज हुई। मेरी बुक्स मैं भी पढ़ी होती हूँ, स्पेशली जब मैंने ट्रैवल करना होता, दैट इज द बेस्ट टाइम व्हेन यू आर ऑन फ्लाइट। अभी अभी लेटली जो है, जो अभी मैंने ख़त्म भी नहीं किया है, इसको ही दरमियान में रख के बैठी हूँ, वॉइस ऑफ नॉलेज है, वॉइस ऑफ नॉलेज, और इट इज़ अबाउट दैट वी ग्रो इन, लाइक वी आर बॉर्न इन ट्रुथ एंड वी ग्रो इन बिलीविंग द लाइज अराउंड अस। सो इट वॉज डिस्क्रिमिनेशन इन ट्राइंग टू लर्न अबाउट आवर ओन डेफिशिएंट एरियाज, एंड इट इज़ मोर अबाउट टॉकिंग टू योर सेल्फ। सो इट्स अ गुड बुक। कई दफ़ा आपको अपने बारे में, अपनी वीकनेसेस के बारे में पता होना चाहिए, इसको हाईलाइट करें, इसको इम्प्रूव कैसे करना है, उसकी वो डिफरेंट वॉइस थी। सो यू नीड टू हैव नॉलेज, बट अगेन गिविंग वॉइस इज बाय लर्निंग अबाउट योर ओन सेल्फ। सो इट इज़ एन इंस्पिरेशन बुक फॉर मी एट द मोमेंट। फियर और रिग्रेट, ऑनेस्टली कोई रिग्रेट नहीं, वेरी वेरी हैप्पी, आई एंजॉय लाइफ, आई हैड द फुलेस्ट childhood, I have the most tremendous, I was a loved person in my college, still have got a lovely fan club. So uske lihaz se ab school mein bhi main dekhu Allah ne bahut bahut karam kiya hai. So uske mashallah itni fan following hai, log bahut khush aamad bhi karte honge, bahut karte hain. Kaise manage karte hain unko, kaise jhoot na bolo, buttering ka desi ghee, pakistani ke paas to factory hai buttering, ha, aur aksar wo mard kar rahe hote hain aur bahut kar rahe hote hain, main kehti nahi sir, thank you bahut नहीं, बड़ा मज़ा आता है। आप गाड़ी में भी जा रहे हो तो अब मेरी एज है, आई एम 55 प्लस, तो उसके लिहाज से स्टिल अ हेड टर्नर, सो आई एंजॉय दैट पार्ट। वैसे आपको मेरी 25 से ऊपर नहीं लगती वैसे। ये देखा बेगम साहब, आप चेक करें। ज़ीशान, लास्ट क्वेश्चन आपका नौजवानों के लिए, खासकर हमारी यूथ जो है ना, बल्ज बहुत बड़ा है, 50-60% बिलो 25 ईयर्स हमारी यूथ है, तो आजकल बच्चे बड़े फ्रस्ट्रेशन में हैं जॉबलेसनेस की वजह से और बड़ी वजूहत से, उनको एक आप, एक खासकर फीमेल यूथ को, उन बच्चियों के लिए तो कुछ भी नहीं आगे, रोज़गार के लिए भी मौके कम है, तो उन बच्चियों को एक एंटरप्रेन्योरल एक के तौर पे, शिप के वाले से या जॉब के वाले से, वो क्या चीज़ें आप चाहती हैं कि वो अपने अंदर इनकलकेट करें, डिवेलप करें और अपनी जिंदगी का अमली जिंदगी में आए। देखिए, ये बच्चियों के लिहाज से तो स्काई इज़ द लिमिट, अगर वो माइनस कर लें कि मेरी अभी शादी होनी, क्योंकि उनकी बेसलाइन द मोमेंट दे डू दे बैचलर्स एंड ऑल दैट, दे स्टार्ट थिंकिंग अबाउट गेटिंग मैरिड एंड अपने रिश्ते और इन चीज़ों पे चले जाते। अगेन देर इज़ अ बिग प्रेशर फ्रॉम अगेन द सोसाइटी कि बच्ची की उम्र 19 होगी, ओहो पता नहीं क्या हो गया, नहीं 20 होगी, ओ माय गॉड, यू नो। सो ये 19, 20, 21, 24 के ऊपर तो फारिग, यू नो, एक्सपायरी डेट लगे। मेरे ख्याल में इन बच्चियों को इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए, दे शुड गिव अ डैम अबाउट दैट। उनको बोले उनके हाथ में उनकी ग्रिप होनी चाहिए समथिंग वेरी वेरी स्पेशल विच इज़ गोइंग टू टेक देम टिल द एंड, दे शुड नॉट बी डिपेंडेंट ऑन एनीथिंग एंड एनीवन। मैं हस्बैंड्स को भी, ये जो अपने मेल काउंटर पार्ट्स नहीं, उनको भी यही कह रही होती हूँ कि बच्ची की ट्रेनिंग माँ के हाथ में है, तो माँ को बोलें इसकी बेटे की तरह ट्रेनिंग करें, और बाप को भी बताया कि इसको इतना लाड प्यार में ना रखें, क्योंकि ये लाड प्यार उसको अगले घर नहीं मिल रहा होता, ठीक हो गया। अगेन गर्ल्स के लिहाज से कि चूज़ अ डायरेक्शन एंड चूज़ अ प्रोफेशन, और अपने हाथ में उसकी ग्रिप करो, मोबाइल को थोड़ी देर साइड में कर दें, आपके पास फेसबुक के लिए बिल्कुल टाइम नहीं, अपने आप अपनी जो अपनी हम फैशन और कपड़े, ऑनेस्टली मेरी वार्डरोब मैंने बहुत स्क्वीज़ कर ली, इनको भी यही बताऊंगी, प्लीज़ कपड़ों से जान निकालें, ख़त्म कर दें, कपड़े ले लें ब्लॉक कलर्स में चले, प्रिंट से भी निकल जाएँ, अपनी लाइफ को बेसिक उसमें ले जाएं, लेकिन अपने अंदर को मजबूत करें। नहीं, इट्स टाइम वेस्ट, बक्सों में रखा हुआ है, स्पेस वेस्ट, हर चीज़ में वेस्ट, मनी वेस्ट, एनी एवरीथिंग, इस चीज़ से निकल जाएं। और जो मर्द हमें कहते हैं आप टाइम मेकअप पे लगा देती हैं, आप ये पे लगा देती हैं, उनको बोले कि आई एम वेरी प्रोफेशनल एंड आई कैन डू एनीथिंग दैट दैट पर्सन कैन डू, एंड यू कैन प्रूव, बिकॉज गर्ल्स कैन डू एनीथिंग। हम खवातीन की कंडीशनिंग बचपन से छोटी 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 डिसीजन लेने में इतनी परफेक्ट हो चुकी होती है कि हमारे साथ हम ना सिर्फ बड़े डिसीजन ले सकते हैं, वी नो हाउ टू वर्क इट थ्रू एज वेल। एंड अगेन हमें जितना पावरफुल हम अपने आप को समझ रहे हैं वही हैं, बिकॉज वी लेट द हस्बैंड्स यू नो बी द हेड ऑफ द फैमिलीज, बट वी बिकम द नेक ऑफ द फैमिली एंड वी नो हाउ टू टर्न द हेड एयर। सो अगेन गर्ल्स के लिहाज से चूज अ ऑब्जेक्टिव इन योर लाइफ बिकॉज यू कैन अचीव इट। चूज योर हस्बैंड, नो नो नो, हस्बैंड कम्स लेटर, ठीक है। अगेन वो हस्बैंड लें
जो आपसे जहेज ना ले. अगेन वो हस्बैंड को एक्सेप्ट करते हैं आज भी. नहीं बताऊँ आप लोग ये जो हम एजुकेट कर रहे हैं ना, मैं बच्ची को कह ही नहीं पा रही होती. फादर मदर हैं कि मैंने कहा जब तक हस्बैंड की बेटी नहीं होती है उसको अपनी बीवी की कदर नहीं होती. दैट इज़ रॉन्ग. अगेन अपनी बेटी की कदर डे वन से करना शुरू करें और उसको लड़के की तरह ट्रेन करें और लड़के को लड़की की रिस्पेक्ट के लिए ट्रेन करना शुरू करें. क्योंकि ये घर से ही शुरू होगा. जेलसी आप देखें तो फिर हस्बैंड भी नहीं मिलेगा उसको. ऐसे ही. लेकिन अगर ये अगर आपको एक अच्छी खातून, और मैं घर के खिलाफ नहीं हूँ, शी कैन डू मैजिक. देखें घर को एक कॉन्टेक्ट में रख के अपने बच्चों को अपनी फैमिली को, शी कैन ऑलवेज वर्क विद इन द हाउस. और आजकल तो फेसबुक ने आप लोगों को इतनी वॉइस दे दी, इतनी आपको अपॉर्चुनिटीज़ दे दी. यू कैन सिट इन योर ओन रूम, यू कैन सिट इन योर ओन किचन एंड डू मिरेकल्स. यू कैन मेक एक्स्ट्रा मनी, यू डोंट हैव टू लीव द हाउस फॉर द सेम, बट यू कैन स्टिल डू अलॉट मैनी थिंग्स. सो ये हमें इनको एक लाइन और डायरेक्शन देनी चाहिए. प्लीज़ जब हमने घरों में रिश्ते देखने जाए, अब वो एक नौकर आके सर्व कर रहा होता बिकॉज द गर्ल इज़ ऑल बाबी डॉल्ड एंड सिटिंग. अगेन पेरेंट्स से रिक्वेस्ट हमेशा ये होती है कि प्लीज़ आप पहले जज करें उस लड़के को कि क्या बच्ची को एक्सपोज करना भी है या नहीं, बिकॉज हर एक के सामने बिठाना भी अच्छी बात नहीं. सो बच्चियों के लिहाज से सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्ची ने ही आगे जनरेशन को चेंज करना. बच्ची की एजुकेशन, उसके हाथ में स्ट्रांगली कोई चीज़ होना, उसको आइडेंटिफाई करना कि उसका जो नेक्स्ट जिसके साथ उसका रिलेशनशिप है या हस्बैंड है या जो भी है, इज़ ही द राइट पर्सन, इज़ ही द राइट मैन. थैंक यू ज़ीशान, बहुत शुक्रिया आपके इस वक्त का. नाज़रीन आपको देखा होगा कि आज हमारे पास एक बड़ी पावरफुल, एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर, एक लेडी हमने आज बुलाया मिस ज़ीशान को. और इस बात पे आज कंक्लूड करते हैं आज के सेशन को कि एक फ़र्द की तलीम, एक मर्द की तलीम, एक फ़र्द की तलीम होती है और एक औरत की तलीम पूरे ख़ानदान की तलीम होती है. थैंक यू वेरी मच. स्टे विद अस. अल्लाह आपको सानिया दे और सानिया तकसीम करने की तौफीक दे. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच.